Hello students, good morning. Welcome to AJD English classes. I am your English teacher अमिता मैम. स्पोकन सीरीज़ में पार्ट 2 में हम साउंड देख रहे हैं, प्रोनाउंसिएशन ऑफ लेटर्स देख रहे हैं. ठीक है, तो स का साउंड जो होता है जनरली एस, ओनली सिंगल एस, इसका साउंड होता है स. लेकिन कभी कभी ये ज या स का भी साउंड देता है. किस तरह से? यदि एस के आगे किसी भी वर्ड के लास्ट में यदि बी ई हो, जी हो, डबल जी हो, जी ई या ओ ई, आई ई, ये आपको सब याद रखने पड़ेंगे. डबल ई या वाई हो, किसी भी वर्ड के लास्ट में ये लेटर्स हों और फिर एस आए तो एस का साउंड ज निकलता है. जैसे एग्जाम्पल में देखिए, ई डबल जी एस, एग्स, TRIBES, tribes, heroes, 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 rupees, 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 ages, BOYS, boys, साउंड ज आ रहा है. सेकेंड इसका पॉइंट देखिए, यदि किसी भी वर्ड के लास्ट में P है, PE है या TE या F हो और उसके बाद S हो तो यहाँ पर एस का साउंड स आएगा. रूफ्स, ROOFS, रूफ्स, कैप्स, काइट्स, KITES, काइट्स, रोप्स, एट्सेट्रा. और यदि किसी भी वर्ड के लास्ट में, थर्ड पॉइंट देखिए, SSS हो और उसके बाद IA या ION हो तो एस का साउंड यहाँ पर स आएगा. जैसे रसिया, पैशन, एशिया. ठीक है, ये आपको क्लियर हुआ. सेकेंड लेटर हम इसमें ले रहे हैं ट. टी का साउंड तो अधिकतर सबको मालूम है कि टी का साउंड ट होता है. इसके एग्जाम्पल देखिए, लेकिन कहीं कहीं पर ये स, च, थ या द का भी साउंड देता है. तो सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट में हम देखेंगे टी का साउंड जो ट निकलता है उसके एग्जाम्पल. TEA, टी, कैट, डर्टी, टू और TWO, टू, TOMORROW, टुमारो. यहाँ पर टी का साउंड ट है. यदि टी के बाद IA हो, IE हो या IO हो तो यहाँ पर टी का साउंड स आएगा. इसके एग्जाम्पल देखिए, जैसे इनिशियल्स. इनिशियल्स यानी होता है हस्ताक्षर, साइन. इनिशियल्स INITIALS, तो टी के बाद IA आया है, यहाँ पर टी का साउंड स निकलेगा. इनिशियल्स. पेशेंट, पोर्शन. ठीक है, PORTION, पोर्शन. बोलने में आप अधिकतर मिस्टेक करते हैं. ठीक है, ये गलतियां अब नहीं होनी चाहिए. टी के बाद यदि URE आए या ION आए, टी के बाद URE आए या ION आए तो टी का साउंड यहाँ पर च निकलेगा. जैसे नेचर, NATURE, टी के बाद URE आया है, नेचर. क्वेश्चन, QUESTION, क्वेश्चन. कल्चर, एट्सेट्रा. ठीक है, टी के बाद यदि H आता है तो ये दो साउंड देता है, द का भी देता है और थ का भी देता है. ठीक है, जैसे ऊपर वाली रो में द का साउंड है, THIS, दिस, THAT, दैट, THERE, देयर, देन, THESE, दीज. ठीक है, और यहाँ पर साउंड थ है, THICK, थिक, थिन, थ्री, थीम, थ्रेड, एट्सेट्रा. ठीक है, तो ये आपको क्लियर हुआ. और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट और करिए ताकि हम अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए बना सकें. ओके, टिल देन बाय.